उसके बाद मैंने डस्टबिन में झांका तो वहां कोई फोन नहीं था। मैंने दोबारा उसी नंबर पर कॉल किया तो आवाज आई, The number you're trying to reach is currently switched off. फोन डिस्कनेक्ट करके मैं अपनी सीट पर जाकर बैठा ही था कि मेरा फोन बज उठा। ये रिंगटोन तो मेरे पास था ही नहीं, तो ये मेरे फोन पर कैसे बजा? मैंने फोन उठाया और मैं हेलो हेलो करता रहा, पर दूसरी तरफ से कोई आवाज नहीं आ रही थी। इससे पहले कि मैं फोन डिस्कनेक्ट करता कि मेरा ध्यान एक दूसरी आवाज की तरफ गया। मैंने एक लड़की को चीखते चिल्लाते और भागते हुए देखा जो सीधे जेंट्स वॉशरूम में घुस गई। न जाने मुझ में कहां से इतनी हिम्मत आई कि मैं दौड़ता हुआ वॉशरूम में घुस गया उसके पीछे पीछे। वॉशरूम के अंदर जो देखा उससे ज्यादा डरावना मैंने अपनी जिंदगी में आज तक कुछ नहीं देखा। बाथरूम में घुसते के साथ ही बाथरूम के अंदर आने का दरवाजा मेरी आंखों के सामने। बाथरूम के अंदर जो टॉयलेट्स थे उनके दरवाजे अपने आप खुलने और बंद होने लगे। और सबसे चौंकाने वाली बात, बाथरूम के शीशे में मैं उस लड़की को भागते और चीखते हुए देख पा रहा था, और ये मुझे सिर्फ और सिर्फ उस शीशे में ही दिखाई दे रहा था। नवीन ने हेल्पलाइन पर फोन लगाने के लिए फोन निकाला तो देखा कॉल तब भी चालू था। उसने जैसे ही फोन लाइन डिस्कनेक्ट करी तो उस लड़की का चीखना चिल्लाना, टॉयलेट के दरवाजे का खुलना बंद होना सब रुक गया और वॉशरूम का मेन गेट भी अपने आप खुल गया। नवीन ने बताया कि मैं वहां से भागकर जब आया तो मेरी सांस में सांस आई, अपने अगल बगल इतने सारे लोगों को देखकर कि तभी उस भीड़ भाड़ वाले माहौल में मेरे कान में एक आवाज आई, हमारे साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। आशा करते हैं आपकी यात्रा सुखद रही। आप हमें दोबारा सेवा का मौका देंगे। धन्यवाद। मैंने पलट कर देखा तो एक टिपिकल हॉरर स्टोरी की तरह वहां कोई नहीं था। अपनी सीट से उठकर मैंने ग्राउंड स्टाफ से मेरी वाइजैक की फ्लाइट के बारे में पूछा तो पता चला कि मैंने फ्लाइट मिस कर दी है और एयरपोर्ट ऑफिशियल्स ने मेरे नाम की तकरीबन आधे घंटे तक अनाउंसमेंट करी जो मैंने सुनी ही नहीं। नवीन की सारी बातें सुनने के बाद उसके को पैसेंजर ने कहा, सर आपकी कहानी में दम है, पिक्चर बनाइए, हिट हो जाएगी, पर वो बाथरूम वाला सीन ना थोड़ा टू मच था सर। इस नवीन ने कहा, टू मच तो था ही, क्योंकि उसी कारण तो मेरी फ्लाइट भी मिस हुई थी। नवीन और वो को पैसेंजर बात कर ही रहे थे कि अनाउंसमेंट हुई, Passengers traveling from flight number 681 are requested to board the flight from gate number 8. उसने कहा, चलिए नवीन साहब, हमारी फ्लाइट का टाइम हो गया है। तो नवीन ने कहा, हमारी नहीं, सिर्फ आपकी, मुझे तो अभी वॉशरूम जाना है। उसने कहा, जाइए जाइए, अपने भूतों से मिलकर आइए, हाँ, शायद वो आपका इंतजार कर रहे हैं, मैं आपसे फ्लाइट में मिलता हूं। इतना कहकर वो 2 कदम ही आगे बढ़ा था और पलट कर देखा तो नवीन वहां था ही नहीं। दरअसल उस एयरपोर्ट के हॉन्टेड होने की खबर को कवर करने के 1 वीक बाद नवीन की अचानक ही मौत हो गई। उस एयरपोर्ट से ट्रैवल कर चुके कई और पैसेंजर्स का कहना है कि उन्होंने नवीन नाम के एक जर्नलिस्ट को उस एयरपोर्ट पर देखा है और उससे बातें भी करी है।